खाने को। हेलो गाइस, एक भाई ने कमेंट करा कि नेक्स्ट वीडियो में ये पानी पूरी चाट स्वीट्स एंड समोसा 1 मिनट में ख़त्म करना है। तो हमने चैलेंज एक्सेप्ट किया और आज है हमारा 50 डेज चैलेंज का 8वां दिन। तो आजकल हम लोग वो सपोर्ट नहीं कर रहे हो, तो हमारा 13 सब्सक्राइबर में ही अटके हुए हैं। मैं आप लोगों के लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ, तो आप लोग प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें ताकि हम जल्दी से जल्दी 10K का फैमिली बना लें। और आज का टारगेट है हमारा 25 सब्सक्राइबर। और नेक्स्ट वीडियो के लिए कमेंट करें। लाइक एंड सब्सक्राइब।